तो गाइस ये पाकिस्तानी कैट इंडियन सुपर कैट को देखकर हंसने लगती है। तभी इंडियन कैट पाकिस्तानी कैट को चैलेंज देता है कि आओ चलो रेस लगाते हैं। रेस शुरू होती है, दोनों बहुत तेजी से दौड़ने लगते हैं और फिनिश लाइन की तरफ भागने लगते हैं। इंडियन ऑडियंस बोलती है कि हमारा सुपर कैट जीतेगा और फिर पाकिस्तानी भी बोलते हैं कि नहीं हमारा सुपर कैट जीतेगा। दोनों कैट्स की पावर बराबर होने के कारण दोनों ही एक साथ लाइन पर पहुंच जाते हैं। अब फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तानी सुपर कैट को जिताने वाले कमेंट करें एंड इंडियन सुपर कैट को जिताने वाले लाइक एंड सब्सक्राइब करें। देखते हैं कौन है चैंपियन।